दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल में कॉल वाली आवाज़ स्लो आती हो, उधर से कोई बात करता है तो आपको स्लो सुनाई देता हो, तो आपने इसको किस तरह ठीक करना है। तो दोस्तों मेरे पास ये ओप्पो A1 के मोबाइल है और इसमें आवाज़ स्लो आती है। तो आपने ये फ्रंट कैमरे के ऊपर आपने जाली देखनी है, इसमें सुराख होते हैं वो बंद हो जाते हैं, इस वजह से आवाज़ स्लो होती है। तो आपने इसको खोलना है, आपने एक सुई लेना है और इसमें जितने भी सुराख है सारों में ये सुई घुसा दे, तो इससे जो सुराख है उसमें जो गंद है वो नीचे चला जाएगा। तो वो सुराख खुल जाएंगे और आपकी दूसरे बंदे की आवाज़ साफ़ आएगी। उसके बाद इसको ब्रश से साफ़ कर देना है। तो हो सके इसको थोड़ा सा पेट्रोल से गीला करके इसको ब्रश से साफ़ कर दे।